This sound is keeping people up at night. पूरी दुनिया के आसमानों से पुरस्कार आवाजें आने लगी। यहूदी मजहबी पेशगोइयां सच साबित हो गईं। दजाल के ज़हूर का वक्त करीब आ गया। मुआज़िज़ दोस्तों, हालिया दिनों में दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के लोग दावा कर रहे हैं कि आसमान से ऐसी धाती गर्ज सुनाई दे रही है जिसकी वजह कोई भी नहीं जानता। क्या आसमान से आने वाली अजीब और खौफनाक आवाजें किसी बड़े राज की तरफ इशारा हैं? और उलमा इसे दजाल के फितने से क्यों जोड़ रहे हैं? और यहूदी इन आवाजों को अपनी निजात का जरिया क्यों बताते हैं? आखिर आसमान में सुनाई देने वाली ये पुरअसरार आवाजें क्या हैं? और क्या दुनिया वाकई एक बहुत बड़ी तब्दीली के करीब पहुंच चुकी है? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इन तमाम राजों को बेनकाब करेंगे। इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि जो मालूमात आप सुनने वाले हैं वो आपकी सोच बदल देगी। दोस्तों, आजकल दुनिया में ऐसे ऐसे अजीब वाकयात हो रहे हैं जिन्होंने बहुत से लोगों को हैरान भी कर रखा है और खौफजदा भी। सोशल मीडिया पर कुछ ऐसी वीडियो सामने आ रही हैं जिनमें लोग आसमान की तरफ इशारा करते हुए कहते हैं कि इन्हें ऊपर से अजीब और खौफनाक आवाजें सुनाई दे रही हैं। कभी ये आवाजें धाती गर्ज की तरह महसूस होती हैं, कभी ऐसा लगता है जैसे कोई बहुत बड़ी चीज आसमान में रगड़ खा रही हो, और कभी लोगों को यूं महसूस होता है जैसे आसमान खुद चीख रहा हो। हैरानकुन बात यह है कि ये आवाजें दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में सुनने का दावा किया जा रहा है और अभी तक इनकी वाज़ेह वजह सामने नहीं आ सकी। कुछ लोग इसे कुदरती अमल कह रहे हैं, जबकि कुछ लोग इसे किसी बड़े आलमी मंसूबे का हिस्सा करार दे रहे हैं। लेकिन जब हम आज के हालात को देखते हैं, खास तौर पर ईरान और इसराइल के दरमियान जारी जंग को, तो बहुत से लोगों के जहन में यह सवाल पैदा होता है कि कहीं ये सब किसी बड़ी खुफिया साजिश का हिस्सा तो नहीं है। दोस्तों, चंद माह पहले सबसे पहले ऐसी आवाजों की खबरें कनाडा के शहर कैलगरी से सामने आई। वहां के लोगों ने बताया कि एक सुबह अचानक आसमान से अजीब धाती आवाज सुनाई दी, जो तकरीबन 10 मिनट तक जारी रही। लोगों ने कहा कि ऐसा लग रहा था जैसे कोई बहुत बड़ा जहाज आसमान में कहीं रुका हुआ हो और इसका इंजन जोर से चल रहा हो। जब ये खबर फैली तो सोशल मीडिया पर हलचल मच गई। कुछ लोगों ने कहा कि शायद जमीन के अंदर कोई हरकत हो रही है, जबकि कुछ लोगों ने इसे किसी खुफिया टेक्नोलॉजी का तजुर्बा करार दिया। इसके बाद जापान के शहर ओसाका से भी ऐसी आवाजों की खबरें सामने आई, जहां रात के वक्त लोगों ने आसमान से गरजती हुई आवाजें सुनने का दावा किया। कि साइंसदानों ने तहकीक शुरू की, लेकिन फौरी तौर पर कोई वाज़ेह वजह सामने नहीं आ सकी। इसी तरह अमेरिका के मुख्तलिफ शहरों न्यूयॉर्क और टेक्सास से भी लोगों ने इसी तरह की आवाजों की वीडियोज शेयर की। कई लोगों ने कहा कि ऐसा महसूस हो रहा था जैसे आसमान के अंदर कोई बहुत बड़ी मशीन चल रही हो। मुआज़िज़ दोस्तों, ये मामला हालिया दिनों में उस वक्त मजीद पुरअसरार हो गया जब एक यहूदी मजहबी रहनुमा ने हाल ही में बयान दिया कि ऐसी आवाजों का जिक्र इनकी कदीम किताबों में भी मौजूद है। उसने कहा कि जब दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में आसमान से ऐसी गैर मामूली आवाजें सुनाई दें तो समझ लेना चाहिए कि दुनिया किसी बड़े वाक़े के करीब पहुंच रही है। इस बयान के बाद बहुत से लोगों ने यह सवाल उठाया कि क्या वाकई ये सब महज इत्तेफाक है या इसके पीछे कोई बड़ा मंसूबा छुपा हुआ है। कुछ लोगों का कहना है कि जदीद दौर में ताकतवर ममालिक के पास ऐसी टेक्नोलॉजी मौजूद है जिसके जरिए फिजा में मसनूई आवाजें पैदा की जा सकती हैं। कुछ माहिरीन ये भी कहते हैं कि बड़ी ताकतें बाज़ औक़ात ऐसे तजुर्बात करती हैं जिनके असरात आम लोगों तक पहुंच जाते हैं। और अब अगर हम मौजूदा हालात को देखें तो मशरिक़ वस्ता में कशीदगी बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है। ईरान और इसराइल के दरमियान जारी जंग ने पूरे खित्ते को खतरे में डाल दिया है। हर रोज नए हमलों और जवाबी कार्रवाइयों की खबरें सामने आ रही हैं। इस जंग ने पूरी दुनिया को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया है। कुछ ममालिक इसराइल की हिमायत कर रहे हैं, जबकि कुछ ममालिक ईरान के साथ खड़े नजर आते हैं। ऐसे हालात में बहुत से तजियाकार ये कहते हैं कि यह जंग सिर्फ 2 मुल्कों की जंग नहीं है, बल्कि इसके पीछे बहुत बड़े मंसूबे छुपे हुए हैं। कई लोगों का ख्याल है कि सयूनी ताकतें एक बड़े मकसद के लिए दुनिया को मुसलसल बहरानों में धकेल रही हैं। नाज़रीन, यहाँ पर एक और अहम बात भी सामने आती है जिसका जिक्र बाज मजहबी हलकों में किया जाता है। कुछ यहूदी मजहबी गिरोह ये अकीदा रखते हैं कि इनका निजात दहिंदा यानी दजाल उस वक्त जाहिर होगा जब दुनिया में बड़ी बड़ी जंगें होंगी और मशरिक़ वस्ता में एक बड़ी तब्दीली आएगी। इसी वजह से कुछ लोग ये दावा कर रहे हैं कि इसराइल की पॉलिसियों के पीछे सिर्फ सियासी नहीं बल्कि मजहबी मकासद भी मौजूद हैं। कई रिपोर्ट्स में ये बात भी सामने आई है कि कुछ गिरोह बैतुल मक़दस में एक नया इबादत खाना बनाने की बात कर रहे हैं, जिसे वो तीसरा हैकल कहते हैं।
उनके मुताबिक जब ये हैकल तामीर होगा तो इनका मसीह यानी दजाल जाहिर होगा। नाज़रीन गिरामी, दूसरी जानिब मुसलमानों के अकीदे के मुताबिक भी आखिरी जमाने में एक बहुत बड़ा फितना जाहिर होगा जिसे दजाल कहा जाता है। हदीस में बताया गया है कि दजाल दुनिया में बहुत बड़ा फितना फैलाएगा और बहुत से लोग इसके धोखे में आ जाएंगे। बाज़ इस्लामी उलमा का कहना है कि दुनिया में बढ़ती हुई जंगें, जुल्म और आलमी ताकतों की साजिशें इस बात की तरफ इशारा कर रही हैं कि दुनिया किसी बड़े इम्तिहान की तरफ बढ़ रही है। और जब हम मशरक़ वुस्ता के हालात को देखते हैं तो लगता है कि ताकतवर कुव्वतें इस खित्ते को मुसलसल अदम इस्तेहकाम में रखना चाहती हैं। कुछ तज्ज़ियाकार ये भी कहते हैं कि सयूनी नजरिया एक ऐसे बड़े नक्शे की बात करता है जिसमें एक वसी रियासत का तस्वुर शामिल है। इस तस्वुर को बाज लोग ग्रेटर इसराइल का नाम देते हैं। दरिया नील से लेकर फुरात तक का इलाका एक दिन इसराइल के जेर असर होगा। इसी वजह से मशरक़ वुस्ता में जारी जंगों और तनाज़ात को बाज लोग इसी बड़े मंसूबे का हिस्सा करार दे रहे हैं। नाज़रीन गिरामी, अगरचे इस बारे में मुख्तलिफ आरा मौजूद हैं, लेकिन यह हकीकत है कि इस खित्ते में कशीदगी मुसलसल बढ़ती जा रही है। बाज लोगों का यह भी कहना है कि जदीद दौर में मीडिया और टेक्नोलॉजी को भी एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। अजीब आवाज़ों की वीडियोस, पुरस्रार वाक़यात और खौफनाक खबरें अक्सर लोगों के जहनों में असर डालती हैं। इस तरह के वाक़यात के जरिए दुनिया के लोगों को ज़हनी तौर पर एक खास माहौल के लिए तैयार किया जाता है। जब लोग खौफ और गैर यकीनी का शिकार हो जाएं, तो इन्हें किसी भी नए निज़ाम को कबूल करवाना आसान हो जाता है। आज दुनिया में माली निज़ाम, टेक्नोलॉजी और मालूमात का कंट्रोल चंद ताकतवर हलकों के हाथ में है। यही वजह है कि बहुत से लोग ये सवाल उठाते हैं कि क्या दुनिया को आहिस्ता आहिस्ता एक नए आलमी निज़ाम की तरफ ले जाया जा रहा है। दोस्तों, आखिरी ज़माने में एक ऐसा निज़ाम कायम करने की कोशिश की जाएगी जिसमें पूरी दुनिया को एक ही ताकत के तहत लाया जाए, और यही वो वक्त होगा जब दज्जाल का फितना जाहिर होगा और वो दुनिया को अपने धोखे में लेने की कोशिश करेगा। प्यारे दोस्तों, इसमें कोई दो राय नहीं कि इस वक्त दुनिया एक ऐसे दौर से गुजर रही है जहां हर तरफ बेयकीनी पाई जा रही है। कहीं जंगें हैं, कहीं माशी बहरान है और कहीं सियासी कशमकश है। ऐसे हालात में लोगों के जहन में यह सवाल पैदा होना फितरी है कि आखिर ये सब क्यों हो रहा है। क्या ये महज इत्तिफाकात हैं या वाकई दुनिया को किसी खास समत में धकेला जा रहा है। बहुत से लोग ये भी कहते हैं कि हमें हर खबर और हर वीडियो पर फौरन यकीन नहीं करना चाहिए, बल्कि समझदारी से हालात का जायजा लेना चाहिए। लेकिन ये बात भी हकीकत है कि दुनिया में ताकत की सियासत हमेशा खुफिया मंसूबों के साथ चलती रही है। आप इस बारे में क्या सोचते हैं? क्या आसमान से आने वाली अजीब आवाजें वाकई किसी बड़े वाक़े की निशानी है या ये महज कुदरती मज़ाहिर है? क्या मशरक़ वुस्ता की जंगें किसी बड़े आलमी मंसूबे का हिस्सा हैं या सिर्फ सियासी तनाज़ात हैं? और क्या वाकई दुनिया उस दौर के करीब पहुंच रही है जिसके बारे में मजहबी किताबों में खबरदार किया गया था? दोस्तों, अपनी राय हमें कमेंट में जरूर बताइएगा, क्योंकि आपकी आरा हमारे लिए बहुत ज्यादा मुफीद होती हैं। इंशाल्लाह जल्दी एक और दिलचस्प वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। तब तक अपना, आसपास के लोगों का, अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।